નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી યુટ્યુબ ચેનલ સંજય પટેલ માં આપ સૌનું હાર્દિક સ્વાગત છે મિત્રો આજના વિડીયો ની અંદર આપણે ધોરણ સાત વિષય છે હિન્દી જેનો પાઠ એક કે જે સત્ર એક ની અંદર આવે છે જેનું નામ છે ચિત્ર કે સંગ સંગ આ પાઠના ના સ્વ અધ્યયન પોથી પ્રશ્નો અને તેના જવાબો વિશે શીખવાના છીએ વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલમાં નવા હોય તો મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઇબ કરો વિડિયો સારો લાગે તો લાઈક કરો શેર કરો અને બેલ નોટિફિકેશન ઓન કરો જેથી મારા આગળના નવા વિડિયો પણ આપને મળતા રહે તેવા છે વિદ્યાર્થી મિત્રો આ પાઠની પીડીએફ જોવા માટે પ્લે સ્ટોરમાંથી અમારી એપ્લિકેશન વિશ્વગુરુ એસટીડીએફ થી ભાર ગુજરાતી ડાઉનલોડ કરી તમારા મોબાઈલ માં ઇન્સ્ટોલ કરો જો તમે શરૂ કરશો તો તમને આ प्रकारे જોવા મળશે જેમાં સ્વઅધિન પોથી ની અંદર ધોરણ બતાવશે ધોરણ પસંદ કરશો એટલે વિષય બતાવશે વિષય પસંદ કરશો એટલે પાઠ બતાવશે જેમાં वीडियो पर क्लिक कर सो तो वीडियो जो मल से ने पीडीएफ पर क्लिक कर सो तो तुमने पीडीएफ जो मल से तो आ सारा कुछ हो हमारी एप्लीकेशन आप सब ने गम से जरूर डाउनलोड कर जो मित्रों तो चलो मित्रों अब शुरू करिए पाठ 1 चित्र के संग संग प्रश्न 1 अ चित्र का अवलोकन करके प्रश्नों के उत्तर दीजिए पहला प्रश्न चित्र में कौन सी क्रियाएं हो रही है तो चित्र में हवा भरने की गुब्बारे उड़ाने की सोने की बैठने की बेचने की चलाने की क्रियाएं हो रही है दूसरा प्रश्न हिंदी में लिखिए फुग्गो तो गुब्बारा साग भाजी वाली तो कुंजड़ीन, साइकिल साइकिल तो साइकिल पोपट तो तोता थांभलो तो खंभा कुत्रो तो कुत्ता तीसरा प्रश्न गुब्बारे हवा में क्यों उड़ रहे हैं तो गुब्बारे हवा में उड़ रहे हैं क्योंकि उनमें गैस भरी हुई है चौथा प्रश्न चित्र में कुत्ता मुंह लटका कर क्या लेट गया है तो चित्र में कुत्ता मुंह लटका कर बैठ गया है क्योंकि वह आराम कर रहा है पांचवा प्रश्न कुंजड़ीन यानी कि सब्जी बेचने वाली कहां-कहां जा सकती है तो कुंजड़ीन सब्जी बेचने वाली अपनी सब्जियां बेचने के लिए घर घर और गली गली जा सकती है प्रश्न एक चित्र का अवलोकन करके प्रश्नों के उत्तर दीजिए यहाँ पर हमें दूसरा चित्र दिया गया है उसके आधार पर हमें प्रश्नों के उत्तर लिखने हैं तो चलिए देखते हैं पहला प्रश्न किराया लगने वाले साधनों के नाम के आगे बॉक्स में सही का निशान कीजिए तो जिसमें किराया लगेगा उसमें है रेलगाड़ी हवाई जहाज और रिक्शा इन तीनों में कोई किराया लगता है दूसरा प्रश्न टायर क्यों फटा तो टायर पुराना था इसलिए हवा अधिक भर जाने से फट गया तीसरा प्रश्न टायर फटने का प्रभाव किन किन पर नहीं पड़ा तो टायर फटने से रिक्शा और कारों पर प्रभाव नहीं पड़ा चौथा प्रश्न सब्जियों के अलावा बिकने वाली चीजों के नाम लिखिए तो सब्जियों के अलावा बिकने वाली चीजों के नाम फल गुब्बारे और खिलौने पांचवा ईंधन के बिना चलने वाले यातायात के साधनों के नाम लिखिए तो ईंधन के बिना चलने वाले यातायात के साधनों के नाम साइकिल रेलगाड़ी बैलगाड़ी और घोड़ा गाड़ी प्रश्न दो अ प्रश्न क्रमांक एक अ के दिए गए चित्र का आठ दस वाक्यों में वर्णन कीजिए तो साइकिल की दुकान वाला साइकिल के टायर में पंप से हवा भर रहा है एक गुब्बारे वाला गुब्बारे बेचने जा रहा है गुब्बारे हवा में उड़ रहे हैं। एक कुंजड़ी टोकरी में सब्जियां लेकर उन्हें बेचने जा रही है एक कुत्ता रास्ते में लेटा हुआ है दुकान के डंडे पर तोता बैठा है सड़क पर एक व्यक्ति बाइक पर बैठ जा रहा है बाइक के पीछे एक रिक्शा जा रही है रिक्शे में एक यात्री बैठा है रिक्शे के पीछे दो कारे हैं। सड़क पर एक मोची अपने सामान के साथ बैठा है और शायद ग्राहक की राह देख रहा है प्रश्न दो ब प्रश्न क्रमांक एक दिए गए चित्र का आठ दस वाक्यों में वर्णन कीजिए तो टायर फटने पर टायर में हवा भरने वाला आदमी गिर पड़ा कुंजड़ीन के सिर पर से टोकरी गिर गई और सब्जियां जमीन पर बिखर गई डंडे पर बैठा तोता उड़ने लगा बंधे हुए गुब्बारे छूटकर यहां वहां उड़ने लगे मोची का सामान इधर उधर बिखर गया लेटा हुआ कुत्ता उठकर भागने लगा कुंजड़ीन की सब्जियां नीचे गिर गई रिक्शा मोटरसाइकिल से टकरा गई है कुत्ता उठकर भाग गया है प्रश्न तीन चित्र का अवलोकन करके आठ दस वाक्यों में वर्णन कीजिए तो यहां पर जो चित्र है चलिए हम उसका वर्णन लिखते हैं तो यह चित्र में कई सारे लोग दिखाई दे रहे हैं चित्र में एक बच्चे को खेलते हुए चोट लग गई है जिसको मलम पट्टी करते हुए दिखाई दे रहे हैं। चित्र में एक बच्ची अपनी स्कूटी के साथ खड़ी है बच्चे को चोट लगने पर एम्बुलेंस आई हुई है एम्बुलेंस के पास एक आदमी खड़ा है दूर से एक महिला खिड़की से झांक रही है एक लड़का और एक लड़की बच्चे के पास बैठे है प्रश्न चार निम्नलिखित परिच्छेद पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए प्रश्न चार अ परिच्छेद के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों के सही उत्तर क्या गए सही का निशान कीजिए पहला विद्यार्थी जीवन से संबंधित है तो उत्तर होगा हंसने हंसाने का समय है दूसरा प्रश्न परिवार वाले स्नेह वर्षा से अबोध मन को गुदगुदाते हैं वाक्य में रेखांकित शब्द का अर्थ नहीं होता है तो उत्तर होगा नासमझ तीसरा द्रोणा शब्द का विलोम शब्द ढूंढिए तो ध्रोणा यानी नफरत नफरत का विरोधार्थ शब्द होता है स्नेह चौथा प्रश्न विद्यार्थी जीवन में क्या नहीं करना चाहिए तो उत्तर होगा मारपीट का बदला लेना पांचवा प्रश्न मित्र शब्द का पर्यायवाची शब्द नहीं है तो अनुराग प्रश्न चार बह परिच्छेद के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए पहला प्रश्न विद्यार्थी जीवन में हमें क्या करना चाहिए तो विद्यार्थी जीवन में हमें हंसते रहना चाहिए और खेल खेल में पढ़ाई का अभ्यास करना चाहिए दूसरा प्रश्न परिच्छेद में प्रयुक्त योजक चिन्ह युक्त शब्द ढूंढ कर लिखिए जैसे कि माता पिता तो हंसने हसाने छेड़छाड़ लड़ने झगड़ने खेल खेल में नोक जोक और खाने पीने प्रश्न तीन परिच्छेद में प्रयुक्त विशेषण शब्द ढूंढकर लिखिए तो प्यार स्नेह अबोध नए मस्ताना सारी समस्त सारा और मीठी यह सब विशेषण है प्रश्न चार परिच्छेद को उचित शीर्षक दीजिए तो परिच्छेद का उचित शीर्षक है विद्यार्थी जीवन प्रश्न पांच अ सही शब्द के सामने सही और गलत शब्द के सामने गलत के निशान कीजिए तो साइकिल सही रिक्शा सही सड़क सही गुब्बारा सही खंभा सही तोता सही झोपड़ा सही और बाकी के जो शब्द है वो शब्द गलत है इसलिए आपको उसमें गलत का निशान करना है प्रश्न पांच विधान शुद्ध रूप से लिखिए पहला आप कहां से आ रहे हैं दूसरा होगा आप मेरी ओर आ जाइए तीसरा होगा लड़के खेल रहे हैं चौथा होगा कुंजड़ीन सब्जियां बेचती है पांचवा होगा रिक्शा में दो आदमी बैठे हैं तो विद्यार्थी मित्रों अही अपू पाठ एक चित्र के संग संग ना स्वाध्याय प्रश्नों ने जवाबों तो पूरा थे આગળના પાઠના સ્વાધ્યાયના પ્રશ્નો સ્વાધન પોથીના પ્રશ્નો અને તેના જવાબો મેળવવા માટે મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો તેમજ પીડીએફ જોવા માટે પ્લે સ્ટોરમાંથી અમારી એપ્લિકેશન વિશ્વગુરુ અખતીબાર ગુજરાતી ડાઉનલોડ કરો જેમાં આપને ધોરણ સાત તમામ વિષયના સ્વાધ્યાય સોલ્યુશન પોથી સોલ્યુશનની પીડીએફ પણ મળી રહેશે તો આશા રાખો છો અમારી એપ્લિકેશન આપ સૌને ગમશે જરૂર ડાઉનલોડ કરજો ફરી મળીશું નવા વિડીયો સાથે ત્યાં સુધી આવજો